हेलो फ्रेंड्स, लाइफ स्किल चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं खांसी ठीक करने का रामबाण उपाय। हमने देखा है कि बहुत से लोग खांसी से परेशान होते हैं या जिन्हें ठंडा मौसम सूट नहीं होता है तो उन्हें बहुत जल्द खांसी हो जाती है। तो हम आपको बताएंगे कि खांसी किस प्रकार दूर दूर होंगी आपकी, जिसके लिए हमें कुछ चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। और हमें जिन चीज़ों की आवश्यकता है यह हमें हमारे घर में आसानी से उपलब्ध होती हैं, जैसे काली मिर्च, हल्दी, शहद और दूध। काली मिर्च को आपको पीस लेना है, जो हमने पहले से रेडी करके रखा है। तो आइए हम खांसी का रामबाण जो इलाज है हम आपको बताते हैं, जिसे आपको कैसे तैयार करना है। तो आपको सबसे पहले लेना है आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच शहद। अब आपको इन तीनों को अच्छी तरह से मिला लेना है। जब ये अच्छी तरह से मिल जाए तो आपको इसे पीना है। आप इसे एक दिन में 2 बार भी पी सकते हैं, जैसे सुबह और सोने से पहले रात में। अगर आप इसे पीते हैं तो आप सुबह तक देखोगे कि आपको आपकी जो खांसी है उसमें आपको बहुत जल्दी राहत महसूस होगी। आप चाहे तो इसे 2-3 दिन तक लगातार ले सकते हैं और आपको बहुत जल्दी इस चीज में, आपकी खांसी में आपको फर्क नजर आएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।